नमस्कार, आप देख रहे हैं पटना लाइट। जो आरआरबी एनटीपीसी का जो एग्ज़ाम था टाइपिंग टेस्ट का, वो कैंसिल हो चुका था। वो फाइनली रिशेड्यूल होकर आज यानी कि 27 अगस्त को एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जा रहा है और कैंडिडेट्स जो है वो बाहर आने शुरू हो गए। चलिए बातें करते हैं कि जो उस दिन जो समस्या हुई थी टाइपिंग टेस्ट में, वो आज रही या ना रही, किस तरह का टाइपिंग टेस्ट अभ्यर्थियों का रहा। चलिए सीधे कैंडिडेट से बातें करते हैं। कैसा रहा टाइपिंग टेस्ट आपका? बहुत अच्छा गया टाइपिंग। कितने स्ट्रोक्स लगाया? स्ट्रोक्स तो मैंने 24-8 लगाए हैं। और आप कितना स्ट्रोक लगाया? मेरा 2238 गया है, लेकिन कीबोर्ड बहुत हार्ड था। कीबोर्ड बहुत हार्ड था मेरा सर। कीबोर्ड नॉर्मल ही था। अच्छा। हाँ, कीबोर्ड नॉर्मल था और मिला जुला के पैराग्राफ भी ठीक ही था हमारा। अच्छा, एक्स्ट्रा कैरेक्टर्स जो आते हैं वो थे? एक्स्ट्रा कैरेक्टर्स मतलब लाइक @ हैशटैग? नहीं कुछ नहीं था, सिर्फ फुल स्टॉप और कॉमा। फुल स्टॉप और कॉमा। आप पैसेज कैसा था? पैसेज बहुत ही सिंपल था एकदम, जैसे एक कहानी था वर्ल्ड लीडर के बारे में, बस वही था। पॉल्यूशन के बारे में ज़्यादातर जिक्र था और कुछ नहीं था, बहुत ही सिंपल था एकदम। लेकिन यही था कि कीबोर्ड बहुत हार्ड था और वो जो पीछे का जो उसका ब्लॉकेज होता है वो लगाने वाला नहीं था, जैसे ज़्यादा दिक्कत हो रहा था थोड़ा। जो जिस समस्या की वजह से पहला एग्जाम जो कैंसिल हुआ था, इस बार आज कुछ वैसा हुआ? नहीं, वैसा तो कुछ नहीं हुआ। सेटिस्फाइड है? बहुत आप? हाँ, सेटिस्फाइड है बिल्कुल। हाँ बिल्कुल। बाकी देखिए रेलवे क्या करता है, रिजल्ट कितना देता है, कितना जाता है, कट ऑफ जैसा कैसा हाफ मिस्टेक फुल मिस्टेक कितना हुआ उस पर डिपेंड करता है। कितना एरर हुआ आपका? एरर देखिए वैसे पता तो नहीं है, फिर भी 20 के आसपास। हाँ, हमें लगता है कि मेरा 20 फुल मिस्टेक है और 15 हाफ मिस्टेक। 20 फुल मिस्टेक, 15 हाफ। हाँ, चलिए आप दोनों को ऑल द बेस्ट। थैंक यू। कैसा रहा आपका? ठीक रहा। 2361 स्ट्रोक मारे हैं। 2361 जी। यानी जिसमें रीटाइप का इस बार था। टाइप का था। पिछले बार जो समस्या हुई थी वो इस बार रही? नहीं, पिछले बार जैसा इस बार कोई समस्या नहीं था। वर्ड्स कैसा था? वर्ड्स इजी ही था। कैरेक्टर्स कैसे थे? कैरेक्टर्स मतलब 4 या 5 वर्ड बहुत ज़्यादा मैक्सिमम मतलब लेटर उसके थे। मैक्सिमम 4-5? हाँ, 4। हैशटैग @ वगैरह था? नहीं ऐसा कुछ नहीं था। नहीं था। आपका कैसा गया टाइपिंग? बहुत अच्छा रहा मेरा। 2361 स्ट्रोक हम लगाए हैं। एरर कितना है? एरर लगभग 10 से 12 हो जाएगा। सेटिस्फाइड है? जी बिल्कुल सेटिस्फाइड है। ऑल द बेस्ट आपको। ठीक है, थैंक यू। टाइपिंग @ हैशटैग वगैरह करेक्ट? ना वर्ड्स कैसे थे? वर्ड्स एकदम नॉर्मल। कितने स्ट्रोक आपके? हम तो 1591। 15 सेकंड। रीटाइप का ऑप्शन आ गया? हाँ रेडी। पिछले बार जो समस्या हुआ था इस बार कुछ हुआ? नहीं कुछ नहीं, अच्छा सब चीज़ अच्छा था। सेटिस्फाइड? आज सेटिस्फाइड। जो टाइपिंग थी उससे सेटिस्फाइड? हाँ एकदम। चलिए ऑल द बेस्ट आगे के लिए। थैंक यू। सर आपका बहुत बढ़िया रहा। कितना स्टॉक किए? 2223 रीटाइप का इस बार आ गया ऑप्शन? आ गया था। पिछले बार जो समस्या हो तो सब दूर हो हाँ गया? एकदम दूर हो गया। सेटिस्फाइड है आप? एकदम बहुत सेटिस्फाइड है। कैसा वर्ड था? वर्ड इजी था, 5-6 वर्ड का भी था और नॉर्मल भी था। हाँ मतलब कैसा न्यूज़पेपर में जैसा आता है वैसा ही या फिर बुक वगैरह का? नहीं न्यूज़ पेपर में आता है जैसा। न्यूज़पेपर का। हाँ आज @ हैशटैग वगैरह कोई कैरेक्टर था? उतना नहीं था। वो सब नहीं था, सब आसान था। हाँ कैसा रहा भाई? एग्जाम ठीक रहा, लेकिन हमारा अपना टाइपिंग अच्छा नहीं। टाइपिंग प्रैक्टिस अच्छा नहीं था। कितना स्ट्रोक किए? 1300। 1300। अच्छा, पिछले बार दिए होगे? जो इशू था वो खत्म हुआ इस बार? हाँ ठीक। ठीक था। @ हैशटैग कुछ था? ना नहीं था। चलिए आपको कैसा रहा? बहुत अच्छा एग्जाम रहा। कितना स्ट्रोक? 1500 स्टॉक मारे हैं पूरे दम। पूरे 1500? 1500 हाँ पूरे। रीटाइप का ऑप्शन तो होगा ही। हाँ था रीटाइप था। ये कि नहीं? नहीं हमसे नहीं हो पाया। नहीं हो पाया। कैसा वर्ड कैसा था? एकदम आजा था, पॉल्यूशन पे दिया था, एकदम इजी भी था। हाँ इज द मोस्ट इज इम्पोर्टेंट ज़्यादा था, बेस्ट था इस। हाँ सर आइए। और कोई लाइक हैशटैग @ ये सब हाइफन वगैरह था? नहीं सब कुछ नहीं, वर्ड भी सब कुछ नहीं था। बस एकदम आसान था। कॉमा एक जगह दिया हुआ था, बस पूरे पैसेज में एक जगह कॉमा था, बाद बाकी फुल स्टॉप था। जिस दिन कैंसिल हुआ था उससे जो परेशानी की वजह से कैंसिल हुआ था पिछले बार, वो परेशानी दूर हुई? हाँ बिल्कुल दूर हुई। इस बार पैसेज रीटाइप हो रहा था। पिछली बार हुआ था कि पैसेज कंप्लीट करने के बाद कंप्यूटर लॉक हो गया था, कुछ भी काम नहीं कर रहा था। पिछली बार हमने किया था 6 मिनट समथिंग सेकंड में हमने कंप्लीट कर दिया था, इसके बाद कंप्यूटर लॉक हो गया था। इस बार ऐसा कुछ नहीं था। कितना स्ट्रोक किए? हम 2113 के स्ट्रोक किए हैं। 3100? नहीं 21 और हाँ 2113। हाँ सेटिस्फाइड है आज जैसे एग्जाम कंडक्ट कराया? आज सेटिस्फाइड है, पूरी तरह satisfied है। हल्का था आज, बहुत हल्का था। पॉल्यूशन पे दिया था, दम लग रहा सब जाना हुआ जो भारत। आसान वर्ड था, छोटा वर्ड था। मतलब हमको लगता है कि 10 लेटर का वर्ड या 8 लेटर का वर्ड एक था ही नहीं। हमको लगता है 5-6 लेटर तक का ही वर्ड था, 4 लेटर 5 लेटर बहुत 7 लेटर तक यही था, इससे ज्यादा नहीं। एग्जाम कंडक्ट हुआ उससे आप सेटिस्फाइड है? आप खुद से सेटिस्फाइड? हाँ चलिए ऑल द बेस्ट। कैसा रहा आपका? अच्छा रहा। कितने आपके स्ट्रोक रहे? 1957 किए थे। 1957। रीटाइप का आ गया इस बार? हाँ रीटाइप का ऑप्शन दिया। जो जिस वजह से एग्जाम कैंसिल हुआ था
वो समस्या रहा? ना वो समस्या नहीं रहा, बहुत अच्छा रहा। बहुत आसानी से वर्ड्स कैसे आए थे? वर्ड बहुत सिंपल था, सिंपल करेक्टर था। जो एक्स्ट्रा कैरेक्टर होते हैं लाइक हैशटैग @ हाइफन ये सब था? ना बहुत कम था, बहुत कम था, लेकिन था। हमको लग रहा है 2-3 होगा। 2-3 है। हाँ। सेटिस्फाइड है आप देख करके? हाँ। चलिए ऑल द बेस्ट। कैसा रहा सर? ठीक है। कितना कैरेक्टर? करेक्ट ऐसे कैसे बता सकते कितना स्ट्रोक लगा? 1913 1913 रीटाइप आ गया। रीटाइप। रीटाइप आ गया। पिछले बार यही इशू हुआ था, रीटाइप नहीं आ रहा था। हाँ हाँ। वर्ड कैसा था? वर्ड ठीक था, थोड़ा सा वो 12 तारीख से थोड़ा सा हार्ड डिफिकल्ट था। अच्छा। एक्स्ट्रा कैरेक्टर @ हैशटैग वगैरह था? हाँ था। हाँ लगभग कितना? लगभग था 10 वर्ड, 10 तक था। सेटिस्फाइड है? हाँ सेटिस्फाइड है। आपको कैसा गया? अरे एकदम बहुत बढ़िया एकदम। हाँ, जैसा उम्मीद नहीं किए थे उतने भी बढ़िया गया। अच्छा, कितना किए? कितना स्ट्रोक लगाए? 3000। 3000? हाँ, डबल एकदम पूरा मैटर रिपीट कर दिए, फिर इंटर दबा के तीसरा बार सोचे कि रिपीट करें, अच्छा। लेकिन साला टाइम खत्म हो गया। मात्र सिर्फ पीपुल लिख पाए हम, ऊपर वाला पॉपुलेशन था पहला वर्ड। 3001 वर्ड किए हैं। 3000 मतलब वो गलती हो जाएगा लास्ट वाला। अच्छा। हाँ अच्छा, रीटाइप का ये ऑप्शन तो आ गया जिस वजह से एग्जाम कैंसिल हुआ। हाँ हाँ, बस इंटर दाबिए, दोबारा टाइप करते रहिए ऊपर जाके। सेटिस्फाइड है आज जैसे एग्जाम कंडक्ट कराया गया? यहाँ तो बहुत कम स्पीड गया, 70 मारते थे हम, जाते थे क्लास लाते थे। यहाँ बहुत कम स्पीड गया, क्या कीजिएगा, कीवर्ड थोड़ा हार्ड मिल गया। हार्ड कीवर्ड था। हाँ, चलिए आपको देखिए खुद मारे हैं। कैसा गया आपने सर? बढ़िया गया सर। कितना स्ट्रोक आपकी है? 2802। 2802। हाँ, कभी तो काफ़ी अच्छा टाइपिंग है। एक्स्ट्रा कैरेक्टर जो आता है @ हैशटैग वो सब था? कुछ नहीं थे, सारे सिर्फ न्यूमेरिकल मतलब अल्फ़ाबेटिकल की थे। सारा अल्फ़ाबेटिकल की थे। हाँ, न्यूमेरिकल एक भी नहीं था, कोई भी एक मतलब स्पेशल कैरेक्टर नहीं था, कोई फुल स्टॉप कोमा 1-2 जगह था बस। पैसेज कहाँ से था? न्यूज़पेपर से था या कोई बुक वगैरह? न्यूज़पेपर ही से था, मतलब उतना ध्यान में नहीं है। अच्छा। मतलब कैसे सेंटेंसेस कैसे थे? नॉर्मल थे बस, ज़्यादा वो हार्ड नहीं थे, नॉर्मल सेंटेंस थे। हाँ, हार्ड नहीं था, नॉर्मल थे। आप सेटिस्फाइड है आज जैसे एग्जाम लिया गया? हाँ, सेटिस्फाइड है क्या? मेरा तो हो जाएगा 2800 हमारे, तो लोगों के 2000 भी नहीं हुए, मेरे 2800 हो गए तो हो ही जाएंगे। जिस वजह से एग्जाम कैंसिल हुआ था वो समस्या आज दूर हुआ? हाँ, उसमें जैसे कि रीटाइप का ऑप्शन नहीं दिया था ना पिछले बार, इस बार हो गया। आप सेटिस्फाइड है एग्जाम देकर? हाँ, सेटिस्फाइड। चलिए ऑल द बेस्ट। ओके, थैंक यू। कैसा हुआ आपका? बहुत बढ़िया गया। कितना स्ट्रोक लगा? 1899 स्ट्रोक। 1899। जी। और कैसा वर्ड है? बट पहले से थोड़ा सा हार्ड है, बट ठीक है। कीवर्ड वगैरह, कीबोर्ड जो आप लोग को मिला था? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सिस्टम ही सब ठीक? एसर का कीबोर्ड था, बढ़िया। एसर आप हेल्प कर रहे थे? स्टाफ बहुत हेल्प कर रहे थे। अदर सेंटर से बहुत बढ़िया हेल्प कर रहे थे। पिछले बार कहाँ था आपका सेंटर? पिछले बार उसमें था, बलग वाला में। अच्छा, एयरटेल वाले। 4 में। हाँ, एयरटेल के पीछे। कोई समस्या हुई है? कोई समस्या नहीं, बहुत बढ़िया। आज एनटीपीसी का लास्ट था और अंत भला तो सब भला, सब बढ़िया गया है। भला सब भला। थैंक। चलिए आपको ऑल द बेस्ट। आपका कैसा रहा? मेरा बहुत अच्छा रहा। कितना स्ट्रोक लगा है? 2500 स्ट्रोक लगाए। 2500? यस। अच्छा, वर्ड कैसे आए थे आप? वर्ड इजी था, पैसेज आपके अकॉर्डिंग कैसा है? पैसेज भी ठीक था, सही था, इजी इजी था, आराम से टाइपिंग आराम से हो रहा था। एक्स्ट्रा कैरेक्टर होता है जैसे @ हैशटैग हाइफन ये सब? ये सब कुछ नहीं था, ये सब नहीं था। शिफ्ट वगैरह यूज करना पड़ रहा है? शिफ्ट तो करना पड़ रहा था कैपिटल के लिए, कैपिटल लेटर के लिए। अच्छा। हाँ वो तो कैप्स लॉक हो गया। हाँ, कैप्स लॉक, सॉरी। शिफ्ट शिफ्ट नहीं था, शिफ्ट का भी यूज नहीं करना पड़ रहा था, एक आध दफा भी नहीं? नहीं। तो शिफ्ट का यूज़ तो करना पड़ रहा था ना कैपिटल लेटर के लिए, कैप्स लॉक का यूज़ नहीं था, अच्छा। शिफ्ट का यूज़ था। अच्छा, एक हमें बताइए जो समस्या थी पिछले बार वो दूर हुई आज? हाँ, आज तो दूर। पिछले बार कीबोर्ड बहुत हार्ड था, इस बार थोड़ा उससे बेटर था। पिछले बार कहाँ था सेंटर? पिछले बार था यहाँ जलालपुर में, जलालपुर वाला। जो पटना में ही था? हाँ, पटना में ही था। कैसा गया आपका टेस्ट? बहुत अच्छा है, 2500 स्ट्रोक किए तो क्वालिफाई तो हो ही जाएंगे। एरर कितना हुआ आपका? एरर 20-25 हुआ होगा। 20-25 एरर है? हाँ, होगा। सेटिस्फाइड है आप देखेंगे? हाँ, चलिए आपको ऑल द बेस्ट आएगी। थैंक यू। कैसा गया सर आपका? बहुत बढ़िया गया, बहुत। कितना स्ट्रोक आपकी? 2462। 2462। आप भी स्ट्रोक अच्छा किए। हाँ, बहुत। जो समस्या आई थी पिछली बार वो सब दूर हो एकदम बिल्कुल दूर हो गया, कोई भी प्रॉब्लम नहीं। मतलब कीबोर्ड भी बहुत अच्छा मिला था, सब कुछ अच्छा था। गई? आज जिस तरीके से बोर्ड एग्जाम कंडक्ट करा है उसमें सेटिस्फाइड है? हाँ, सेटिस्फाइड है। कोई समस्या नहीं? कोई समस्या नहीं था, बहुत अच्छा गया। अच्छा, आपके अकॉर्डिंग पैसेज कैसा लगा? पैसेज बहुत ईजी थे, इसलिए कि हम जो प्रैक्टिस किए थे बहुत हार्ड पे किए थे। सोनी टाइपिंग का बहुत जितना से जितना हार्ड था, ब्रैकेट नंबर दे के हम प्रैक्टिस करते थे कि वहाँ हार्ड आ जाएगा तो क्या करेंगे, तो वहाँ पर तो हमको और इजी लगने लगा।
तो इसलिए घर पर 45 की स्पीड जाता था, या मतलब घर पर 400 की और वर्ड टाइप कर देते थे, यहाँ मतलब 2462 हो गया। एक्स्ट्रा कैरेक्टर ही सब था? ना कुछ नहीं था, केवल कॉमा वमा कहीं फुल स्टॉप, बस कुछ नहीं था, एकदम नॉर्मल था। चलिए आपको आगे के लिए चलिए बहुत कैसा हुआ सर? ठीक ठीक आपका कैसा गया सर? बढ़िया गया। कितने स्ट्रोक्स किए आप? स्कोर्स नहीं, टाइपिंग था ये। हाँ टाइपिंग ही टेस्ट था, कितना स्ट्रोक्स किए? लगभग 2200 स्ट्रोक। 22। रीटाइप का आ गया इस बार ऑप्शन? हाँ रिटाइप का। पिछले बार में नहीं इशू था। ये इशू था। अच्छा कैसे वर्ड लगे आपको? आसान थे, वैसे इसमें आसान ही रहते हैं। पैसेज आसान है? बस कीबोर्ड का दिक्कत होता है, वो हार्ड दे देते हैं, कभी कोई बटन काम नहीं करता, वो दिक्कत होती है बस। तो इस बार कीवर्ड वगैरह की समस्या नहीं थी? इस बार भी हार्ड था, लेकिन वो मैनेज हो गया क्योंकि रीटाइप का था। रीटाइप का था। हाँ। अच्छा आप प्रीवियस जो लगा रहे थे आप, मतलब मॉक लगा रहे होंगे, दे रहे होंगे स्किल टेस्ट का, उस समय आपका स्पीड कैसा था? मेरा जैसे 50 के अराउंड रहता था, अगर हार्ड कीबोर्ड है तो 45, या फिर स्मूथ रहता था तो 60 भी चला जाता था। तो आज कैसा रहा? आज बढ़िया था, लगभग 2200 स्टॉक मार दिया मैंने। तो स्पीड कितना होगा? लगभग 44 के अराउंड। 44 के। हाँ आप सेटिस्फाइड है आज? हाँ, बहुत बढ़िया है। बहुत बढ़िया। जी। पिछले बार जो समस्या थी सब दूर? नहीं। पिछले बार जो समस्या हुई थी वो सारी दूर हो गई इस बार? हाँ हाँ, इस बार दूर होगी। ऑल द बेस्ट आगे के लिए। थैंक यू। कैसा हुआ टेस्ट आपका? एग्जाम ठीक ही हुए हैं। कितना स्ट्रोक्स लगाए आप? 2000 स्ट्रोक्स लगाए हैं। 2017। अच्छा हमें बताइए, जो पिछले बार जो समस्या हुई थी जिस वजह से एग्जाम कैंसिल हुआ था, इस बार कुछ ऐसा हुआ? ना इस बार जो है मतलब उस टाइम जो सेकंड थर्ड फोर्थ शिफ्ट का जो हुआ था, रिपीट हुआ था, इस बार हम लोग का भी रिपीट हुआ है। इस बार कोई इशू नहीं? नहीं, इस बार कोई इशू नहीं। कैसे पैसेज कैसे लगे आप? पैसे नॉर्मल ही था, कुछ नहीं, मतलब कि एक्स्ट्रा कुछ नहीं, ना कोई स्पेशल कैरेक्टर है, ना कोई न्यूमेरिकल है, सब ठीक ही है, नॉर्मल है, मैटर बहुत आसान है। बहुत आसान था। सेटिस्फाइड है आप? हाँ। चलिए ऑल द बेस्ट। थैंक यू। और इस तरीके का जो रिशेड्यूल हुआ था आरआरबी रेलवे एनटीपीसी का जो टाइपिंग टेस्ट, वो आज फाइनली कंडक्ट हो चुका और कैंडिडेट जो है काफ़ी सेटिस्फाइड है। इस तरह के अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और हमारे चैनल को देखते रहिए और मेक श्योर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिए।